क्या आप भी चाहते हैं अपने जियो फ़ोन में अपने नाम का रिंगटोन लगाना और जो चाहे वो मैसेज बुलवाना? तो आप वीडियो को देखते रहिए लास्ट तक। तो हेलो गाइस, दिस इज अंकित एंड यू आर वाचिंग एकेटी जोन। तो चलो भाई, आज का वीडियो आज शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो सबसे पहले आपको आ जाना है अपने ब्राउज़र में। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, वहाँ से आप डायरेक्ट जाके कर सकते हैं। बस गाइस मैं आपको बता दूं, अगर आप लिंक से डायरेक्ट जाएंगे तो वहाँ पे आपको बहुत मीन्स आपको कट करने में प्रॉब्लम आएगी, इसलिए आप ब्राउज़र में जाइए। एंड गाइस मैं आपको बता दूं, वीडियो लास्ट तक देखो, पूरा सब कुछ बताऊंगा, नहीं तो आपको समझ में ज़्यादा कुछ नहीं आएगा अगर आप तुरंत वीडियो स्किप कर देते हो तो यहाँ पे गूगल में आपको सर्च करना। गाइस थोड़ी ब्राइटनेस आपको ज़्यादा ही कुछ बढ़ गई, तो मैं पहले ब्राइटनेस कम करता हूँ। सो गाइस मैंने ब्राइटनेस कम कर लिया। अब अपने गूगल में सर्च करना है यहाँ पे आपको माई नेम रिंगटोन। मैं जल्दी से सर्च करके आपको दिखाता हूँ। MY माई नेम NAME, देखो माई नेम रिंगटोन यहाँ पे ऑप्शन आ गया है गाइस, माई नेम रिंगटोन। तो इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है एंड आपको नीचे आना, ये देख सकते हो pokrela.com है। इस पर आपको यहीं पे मतलब आपको ये जो फर्स्ट वाला दिख रहा है इसी पे करना है क्लिक। गाइस बहुत ही अच्छी ट्रिक है, आप अपने नाम की बना सकते हो। एंड आपको ये व्यू ओरिजिनल पे क्लिक कर देना है बाद में। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ गाइस, वीडियो को स्किप ना करो और लास्ट तक देखो, तब आपको समझ में आएगा और आपके दोस्त भी चौंक जाएंगे ये ट्रिक देख के। सो गाइस ये थोड़ा वेबसाइट बड़ी इसलिए लोडिंग होने में थोड़ी टाइम लगी, जस्ट ये लोड हो ही जाएगी। देख सकते हो गाइस लोड हो चुकी है। तो आपको नीचे आ जाना है। देखिए यहाँ पे आप लिखा है क्रिएट योर नेम रिंगटोन। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है क्रिएट योर नेम रिंगटोन। इस पे आपको क्लिक करना है सिंपली। और गाइस मैं आपको बता देता हूँ। सो गाइस नीचे आते हैं। देखिए आपको यहाँ पे आपका नाम लिखना है गाइस। यहाँ पे आप कोई भी अपना, जैसे मैं विपिन लिखता हूँ गाइस, ये मेरे दोस्त का नाम है तो मैं अपना विपिन लिख देता हूँ। गाइस आप देख सकते हो मैंने विपिन यहाँ पे लिख दिया। आपको डन कर देना है, वापस नीचे आना है। मैसेज पिक द कॉल, मतलब आपको क्या मैसेज क्या लिखना है यहाँ पे। गाइस आपको जो मैसेज लिखना हो आप यहाँ देखिए ऐड योर कस्टम मैसेज, यहाँ पे आपको लिखा है। तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ। तो देख सकते हो आप यहाँ पे आ गया इंटर योर कस्टम मैसेज। यहाँ पे हमें लिखना है, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ कुछ भी। जैसे गाइस मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि विपिन अपना फ़ोन उठाओ, आप अपना फ़ोन उठाओ। तो चलिए मैं लिखता हूँ। सो गाइस आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे लिख दिया विपिन अपना फ़ोन उठाओ। आप भी लिख सकते हो। मैं आपको गाइस बता दूँ आपको क्या करना है। यहाँ पे आपको फर्स्ट स्टेप में अपना नाम लिखना है एंड स्टेप 2 में आपको ऐड योर कस्टम मैसेज पे कर देना है। बाद में आपको मैसेज जो भी आपके मन में जो भी हो दोस्तों, सब कुछ भी आप लिख सकते हैं। जैसे मैंने लिखा विपिन अपना फ़ोन उठाओ ये बजे। एंड यहाँ पे बैकग्राउंड म्यूजिक सेट करना है, तो फ़ोन बेल ही रहने देते हैं। यहाँ पे और ऑप्शन में आपको दिखा देता हूँ, जैसे मैसेज टोन रोमांटिक। तो अगर हम लोग रोमांटिक पे गाइस क्लिक करते हैं, थोड़ा रोमांटिक मूड में आ जाए, तो आपको यहाँ पे मेक रिंगटोन पे क्लिक कर देना है। सो गाइस ये देख सकते हो अपना टोन रेडी हो रहा है लगभग। तो गाइस आप देख सकते हो, मैं सब पहले आपको यहाँ पे डाउनलोड करके दिखाता हूँ, बाद में आपको फिर सुनाता हूँ। सो गाइस ये मैंने इस पे ऑप्शन पे क्लिक किया तो ये नहीं हो रहा है। मैं कस्टम पे आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ। सो गाइस मैं आपको पहले प्ले करके यहाँ से सुना देता हूँ कि ये रिंगटोन कैसा बजता है, और आप देख सुन लीजिए। सो गाइस आप देख सकते हो कितना अच्छे से ये बोल रहा है विपिन अपना फ़ोन उठाओ।
बट गाइस मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, ये गाइस एंड्रॉयड फ़ोन में यहाँ से डाउनलोड कर रहा था मैं कल। अभी शांत हो जा। गाइस मैं एंड्रॉयड फ़ोन में यहाँ से किया था डाउनलोड। अगर आप भी गाइस आपका एंड्रॉयड फ़ोन है तो आप यहाँ से डाउनलोड कर लो, क्योंकि जियो फ़ोन में नहीं हो रहा है, बट मैं ट्राई करता हूँ। गाइस ये नहीं हो रहा है एंड्रॉयड फ़ोन से। आप यहाँ पे क्लिक करके जितना मैंने आपको प्रोसेस बताया, आप उस पर क्लिक करके अपना मैसेज टाइप करके आप इसको डाउनलोड करके अपने जियो फ़ोन में व्हाट्सएप के थ्रू या ब्लूटूथ के थ्रू आप सेंड कर लेना गाइस। सॉरी बट पार्ट 2 में इसका जल्दी लाऊंगा गाइस। आप कमेंट करो आपको पार्ट चाहिए कि नहीं चाहिए। मैं गाइस सोचा था कि हो जाएगा, पर डाउनलोड नहीं हो रहा है गाइस, इसके लिए सॉरी। बट आप एंड्रॉयड फ़ोन से सेंड कर सकते हो। पार्ट 2 कमेंट कर दो गाइस। मैं डाउनलोड दूसरी वेबसाइट से डाउनलोड करने का तरीका पूरा बता दूंगा गाइस। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते कल और एक इंटरेस्टिंग नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।